अस्सलामुअलैकुम दोस्तों की हाल चाल। उम्मीद करते तुम खैर खरीदने वालों से मैं थोड़ा अपना सरबाज कुछ जनाब सारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पेंडू 786 हाँ जनाब अगे 385 ट्रैक्टर पीछे 4600 दोनों 4600 जोर ला रहे हैं। ट्राली वजन तकरीबन है 5 to 6 के करीब है। तो 350 दे जावन दे 385 वाला जनाब जो फुल जान लड़ाई नहीं जाता। तो पीछे जनाब 4400 वजन तुम देख सकते हो। तो आज छोटी जी वीडियो है मैं अपने दोस्त को शेयर लाइक भी कर दे भी है। तो जोड़े भाई सारे चैनल तो वीडियो वेखते गुजारिश है भी सारे चैनल को सब्सक्राइब भी किया करो। तो वीडियो मुकम्मल वाच की करो ताकि तुम पता चल सके तो सानू भी फायदा हो। तुम वेख सकते हो कि छोटी जी वीडियो आई 2 मिनट की पिछला फुल जान लड़ाई खिला ट्राली दिखी जा रहा है शाबाश। इसको कहते हैं 4600 और 4000 385 ब्रांड है यार 385 ब्रांड। आगे चढ़ाई है बस फंस हुए लै गई आराम सुकून न लै गई। अल्लाह पाक करम किया चढ़ाई आई थी लेकिन चढ़ गया कले अगली तो पिछले ही बंपर लाया है मुड़ा छड़ दिता। अगे हम रोड से चढ़ाई है वो थोड़ी चढ़ से तुम वेख सकते हो। चढ़ाई भी चढ़ता पाया है अल्लाह पाक करम कर। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना। तेरी अल्लाह तेरी चढ़ गई। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। अल्लाह हाफिज़।